हाय एवरीवन, वेलकम टू स्टडी चैनल। आज का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वो है न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग लाइकली बाय द 2020। ओके, सो क्या है, जो अभी जो फिलहाल अभी पार्लियामेंट बिल्डिंग है उसका न्यूली बिल्डिंग होगा बाय द 2022 तक। चलिए उसका न्यूज़ क्या है देख लेते हैं। सो 4 इयर्स बैक, ओके, लोकसभा जो स्पीकर थे सुमित्रा महाजन, ठीक है, उन्होंने फर्स्ट पिच्ड किया था न्यू बिल्डिंग के बारे में कि फॉर द इंडियन पार्लियामेंट के लिए। ऑन 75th इंडिपेंडेंस डे, ओके, इंडिपेंडेंस ईयर में द न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग इज एक्सपेक्टेड टू बी कंप्लीटेड। सो चलिए देख लेते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है, नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने बोला है कि जो न्यू पार्लियामेंट होगा वो कंस्ट्रक्टेड हो जाएगा बाय 2022 तक। ओके, जब क्या है ना, जब नेशन अपना सेलिब्रेट करेगा 75th ईयर ऑफ द इंडिपेंडेंस, उन्होंने बोला कि जो साइड लाइन्स ऑफ द इनॉग्रेशन ऑफ द न्यूली कंस्ट्रक्टेड डुप्लेक्स अपार्टमेंट फॉर द एमपीज आल्सो। ओके, सो मोदी ने इनॉग्रेटेड किया है 36 डुप्लेक्स फ्लैट मेंट फॉर द एकोमोडेशन ऑफ द एमपीज। कहाँ पे ना, नॉर्थ एवेन्यू ऑफ द सेंट्रल दिल्ली, which has been constructed by the demolishing the earlier apartment constructed in 1951 to 52. Construction of new flats was completed ahead of the 2 years scheduled the completion date. So ये जो उन्होंने और एक बात बोला भी, ये जो पार्लियामेंट हाउस बिल्डिंग होगा इसमें होगा न्यू फैसिलिटी, जो फैसिलिटेड होगा इसमें everything will be facilitated, air conditioning, okay, Wi-Fi system, all these things will be here. सो उन्होंने बोला ये कंस्ट्रक्टेड हो जाएगा 75th ऑफ द ईयर ऑफ द इंडिपेंडेंस तक। ये जो फाउंडेशन स्टोन ऑफ द न्यू डुप्लेक्स फ्लैट had been laid by the Lok Sabha Speaker Sumitra Mahajan. Incidentally, 4 years ago, Mahajan had first pitched a new building of the Indian Parliament. In 2015 December, जो सुमित्रा महाजन ने, उन्होंने एक लेटर लिखा था किसको ना, यूनियन अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर को, एम वेंकैया नायडू को। उन्होंने बोला था कि इनिशिएट मेजर फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू बिल्डिंग पार्लियामेंट बिल्डिंग किस, ओके, वो लिखे थे उनका लेटर में कि जो अभी फिलहाल जो हमारा जो पार्लियामेंट का बिल्डिंग है, ओके, ये कितना डिस्ट्रेस में है, ओके, उसके बारे में भी लिखा था। उन्होंने ये भी लेटर में मेंशन किया कि कमिंग ईयर में जो अपना फिलहाल जो अभी पार्लियामेंट है वहाँ पे जो स्पेस का क्राइसिस दिखाई दे रहा है, तो ये हैंडल नहीं हो पाएगा। ओके, तो यूनियन मिनिस्टर, अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर को उन्होंने लेटर में लिखा है। महाजन ने, सुमित्रा महाजन ने ये भी बोला है कि अभी जो स्टाफ, नंबर ऑफ स्टाफ, सिक्योरिटी पर्सन, मीडिया विजिटर्स, पार्लियामेंट्री एक्टिविटीज जो है विद इन द एग्जिस्टिंग पार्लियामेंट बिल्डिंग में अभी क्या है, ये इंक्रीज हो रहा है। ओके, जब से ये कमीशन हुआ 1927 से, ये उसके बाद क्या ये धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। ओके, सी हैड आल्सो सजेस्टेड 2 साइट, ठीक है, कौन सा साइट है उन्होंने दिया। एक तो बोला कि पार्लियामेंट जहाँ पे है वही कॉम्प्लेक्स में बनाने के लिए, पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स के अंदर, और एंड अक्रॉस द राजपथ, ओके, फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ द न्यू बिल्डिंग के लिए उन्होंने 2 ऑप्शन दिया था, उस लेटर में मेंशन किया था। अभी फिलहाल क्या, लोकसभा स्पीकर जो अभी है कौन ना, ओम बिरला, ओके, उन्होंने he had also talked about the need for the new parliament buildings earlier this month. उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऑन 10th अगस्त में ये एड्रेस किया। He had also said the construction of new building is being considered, but a final call on the matter is yet to be taken. So existing parliament जो है बिल्डिंग है, ओके, वो डिजाइन हुआ है कैसा, जो ब्रिटिश आर्किटेक्ट थे एडविन लुटियन, ओके, उन्होंने ही इसको आर्किटेक्ट किया है। एंड और एक कौन है, हर्बर्ट बेकर्स, ओके, कंस्ट्रक्शन किया था ये बिल्डिंग को, कमेंस किया था 1921 में, ठीक है, एंड कंप्लीटेड किया था इसको कितने में, 6 ईयर में, 6 ईयर लेटर में, तो 27 तक ये हो गया था।
सो अभी जो पार्लियामेंट है वो क्या है ना, इंडिपेंडेंस अपना जो इंडिया का जो इंडिपेंडेंस हुआ उससे पहले उस जो बिल्डिंग को यूज करते थे किसमें ना, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल की तरफ से। सो ये जो बिल्डिंग था हैज बीन डिक्लेयर किया गया था हेरिटेज ग्रेड 1 स्ट्रक्चर बाय द गवर्नमेंट दैट टाइम। ओके, थैंक यू, आई होप you understand very well. Thank you. Please subscribe my channel for the further videos. Thank you.